वॉट आई एम गोइंग टू डिलीवर इन दिस पेज। एक बहुत आसान सा सवाल पूछता हूँ आपसे, वॉट डू यू थिंक, क्या डिसिप्लिन में रहने के लिए किसी रिसोर्स की जरूरत पड़ती है? नहीं। क्या एक फोकस्ड पर्सन बनने के लिए किसी रिसोर्स की जरूरत पड़ती है? नहीं। एग्जैक्टली स्टार्टिंग डेज में मैं ऐसा ही कंटेंट डिलीवर करने जा रहा हूँ जिसमें कि मैं तुम्हें बताऊंगा हाउ यू कैन इन्वेस्ट इन योर सेल्फ विदाउट हैविंग टू मच रिसोर्सेस. It doesn't matter whether you belongs to a high class background or from an average background. You can do these type of investment in yourself and make your life better. नेक्स्ट वीडियो में मैं तुम्हें एक क्लियर रोड मैप दूंगा सेल्फ इंप्रूविंग सेल्फ इन्वेस्टिंग का, तो पेज को फॉलो जरूर कर लेना.